मौसम ने जरा सा ढंग क्या बदला, छोटे बच्चों के माँ बाप हॉस्पिटल के चक्कर काटने पर मजबूर हो गए। कितनी भी एहतियात कर लें, बच्चे तो बच्चे हैं, कोई ना कोई बेहतियाती हो ही जाती है और बच्चों को खांसी आना शुरू हो जाती है, जो फिर एक बार लग जाए तो खांसी से जान नहीं छोड़ती। मैं आपको बच्चों के सर्दी के मुंसर असरात और तकलीफदा खांसी से बचने का आसान सा नुक्ता बताऊंगी, जिसे अगर आप रोज़ाना इस्तेमाल शुरू कर देंगे तो आपके बच्चे इंशाल्लाह पूरी सर्दियां सेहतमंद रहकर गुजार सकते हैं। आपने करना क्या है कि आधा चम्मच असली घी लें, इसको आंच पर पिघला लें और 2 लौंग इस घी में रख लें। 1 मिनट तक पकाएं। अब लौंग निकाल दें और नीम गर्म घी बच्चे को रात सोने से पहले खिला दें। इस बात का ख्याल रखें कि इसके बाद बच्चा कुछ खाए या पिए नहीं। घी और लौंग के फायदे। घी और लौंग बच्चे को सर्दी से फौरी आराम देगा और जिस्म को गर्माइश पहुंचाएगा। लौंग का अर्क जिस्म के दर्द और इंटों में आराम पहुंचाता है, जबकि घी पेट के मसाइल हल करके हड्डियों को भी ताकत बख्शता है। इस नुस्खे को रोजाना इस्तेमाल करें। गले की खारिश, नज़ला, जुकाम, खुश्क और बालिक वाली खांसी में आराम मिलता है। इसको बड़े भी आजमा सकते हैं। जिन लोगों को अक्सर खांसी रहती है वो भी इसका इस्तेमाल करेंगे तो इंशाल्लाह खांसी उसकी जान छोड़ देगी।